हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज का सुबह हो चुकी है। आज का दिन है गुरुवार। आज कितना खूबसूरत दिन आप लोग के भी लिए हो। हमारे घर में छोटे बच्चे को खांसी आ रही है और उसके लिए मैं आप लोग को एक लिए टिप्स बता रही हूँ। घर के घरेलू उपाय। 1 चम्मच शहद और थोड़ा सा अदरक का जूस उसमें मिलाकर बच्चे को दे दीजिए, उसको तुरंत आराम मिल जाएगा। 2-3 दिन में पूरा खत्म। तो आप लोग भी अगर चाहिए, ज़्यादा अगर हो जाए तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।